अमरीत कौर है और ये गांव बादल शहरा के रहने वाले हैं। इनकी गवाही है कि इनका 5 साल पहले एक्सीडेंट हो गया था, इस वजह से इनके सिर में गिल्टी बन गई थी। प्रॉफिट की इस बहन ने बहुत सी मेडिसिन खाई पर लेकिन बिल्कुल भी आराम नहीं मिला। प्रॉफिट की इस बहन को किसी ने गुरदासपुर चर्च का बंगवा के बारे में बताया और ये बहन 2 मंथ से लगातार चर्च में आ रहे थे। प्रॉफिट जी पिछले संडे आपने प्रोफेसी की थी कि जिनकी गिल्टी और सोलियां हैं वो चंगे होने के लिए जा रहे हैं। इस बहन ने इस प्रोफेसी को अपनी लाइफ में रिसीव किया। अब ये बहन बिल्कुल चंगे हैं। इस गवाही के लिए प्रभु का आपका धन्यवाद करते हैं। अज होने किया गल्ला बात 5 साल से कहां पर गिरती थी? सर पे। अभी क्या हुआ? रूहे भाग दिया अज होने लिखा किया 5 साल से गिल्टी थी, एक्सीडेंट हो गया था, इस वजह से वो सिर में गिल्टी बन गई, वो आपको तंग करती थी, दर्द था सर में। तो जब मेडिसिन खाते तो क्या होता? इसका इलाज करवाया आपने कहीं? तो तो चर्च में आकर क्या हुआ? मैंने कहा आपकी तारीफ छोटी। मुद्दा तो आस